तो आज आप लोग जो है यहाँ पर एक साथ जमा हुए हैं, क्या बात है? सर आज हमारा साइंस लैब था और हम यहाँ एक्सपेरिमेंट करने के लिए मौजूद हुए हैं कि जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है उसमें हम जब जिंक मेटल डालते हैं तो उससे जो गैस निकलता है वो हाइड्रोजन गैस होता है, और जो हाइड्रोजन गैस में जब हम आग लगाते हैं तो उससे जो पॉप पॉप साउंड निकलता है तो हम उससे समझ सकते हैं कि वो हाइड्रोजन गैस है। और जो हम इतनी चीज़ किताबों में पढ़ते थे वो आज हम प्रैक्टिकली एक्सपेरिमेंट के द्वारा आज करके देखते एक्टिविटी कर रहे हैं। तो ये एक्टिविटी है कंफर्मेशन टेस्ट ऑफ हाइड्रोजन गैस। ठीक है, किसी भी रिएक्शन में अगर हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होता है तो अगर उसको हमको कंफर्म करना है कि ये हाइड्रोजन गैस ही है, इसके लिए ये कंफर्मेशन टेस्ट है। तो हाइड्रोजन गैस का कंफर्मेशन टेस्ट क्या है? इफ हाइड्रोजन गैस इवॉल्व्स फ्रॉम एनीवेयर then if we bring burning matchstick or candle near it will burn with a pop sound। ठीक है, जहाँ से भी गैस निकल रहा है उस जगह पे हम बर्निंग कैंडल या मैचस्टिक लेकर जाएंगे। अगर वो पॉप साउंड के साथ जला, ठीक है, इसका मतलब है कि वो गैस हाइड्रोजन ही हो। ठीक है, तो इसमें जैसे कि हम लोग एसिड बेस एंड सॉल्ट वाले चैप्टर में पढ़े हैं कि मेटल एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस बनाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग एसिड के तौर पे क्या लिए हैं? हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाइल्यूट। जैसे ही जिंक डाला जाएगा वैसे ही इसमें से गैस निकलेगा, उसी टाइम पे वहाँ पे हम बर्निंग कैंडल लाएंगे। ठीक है, फिर हम लोग जो है वो जिंक का टुकड़ा जो है इसमें डाल दें। ठीक है, जैसे ही यहाँ पे गैस निकल रहा है, आवाज आई हल्का सा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे अभी जल ही रहा है। ठीक है, तो वो जल जो रहा है वो हाइड्रोजन गैस है। ठीक है, तो जलने वाला गैस हाइड्रोजन गैस है और यहाँ पे बबल्स बन रहा है। अब इसमें ठीक है, ये गर्म लग रहा है क्योंकि यहाँ पे हीट एनर्जी रिलीज हो रही है। रिएक्शन है एक्सोथर्मिक। ठीक है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन गैस का इवोल्यूशन हुआ तो पॉप साउंड के साथ जला और वो जल रहा था, वो हाइड्रोजन गैस ही जल रहा है। ठीक है, और जो अंत में जो बचेगा वो क्या बचेगा? जिंक क्लोराइड। ठीक है, और यहाँ पे रिएक्शन एक्सोथर्मिक। ठीक है, ये इसका है। ये आप लोग से भी हम ये करके दिखवाते हैं, लेकिन थोड़ा यही है कि ग्लव्स नहीं है, इसीलिए एसिड को जो इसमें डालना है। ठीक है, तो एसिड को इसमें डालना है ड्रॉपर से। अब उसके बाद जो है मेटल के जगह पे हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं जिंक। ये है जिंक ग्रैन्यूल्स, जिंक का टुकड़ा है। ठीक है, जिंक का छोटा छोटा टुकड़ा जो है वो लेना है। तो एसिड के जगह पे लिए हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, मेटल के जगह पे ले रहे हैं जिंक। ठीक है, तो जैसे ही इस मेटल को इसमें हम डालेंगे, ठीक है, तुरंत रिएक्शन होता है, थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा। तो जैसे ही इसमें डालेंगे तुरंत इसमें से गैस निकलना शुरू होगा, वहाँ पे हम बर्निंग कैंडल लेकर जाएंगे तो पॉप साउंड के साथ जलता है। ठीक है, तो ये चीज़ है। इसी चीज़ को हम लोगों को जो है वो एक्टिविटी के थ्रू देखना है। तो यहाँ पे एसिड है तो अब इसमें हम लोग जिंक का टुकड़ा जो है वो डालते हैं। ठीक है, तो ये जैसे कि है यहाँ पे ये एसिड हो गया, यहाँ पे हम लोग ये जिंक डाल रहे हैं। ये जैसे जलाइए पॉप साउंड के साथ। ठीक है, और यहाँ पे इसमें जो है इसका ये लगातार जो यहाँ पे जल रहा है, इस जगह पे जब यहाँ पे हल्का हल्का यहाँ पे इस जगह पे जल रहा है, ये हाइड्रोजन गैस का वो फ्लेम। ठीक है, और उसके बाद जो है ये बीकर को जब टच करेंगे तो गर्म लगेगा। ठीक है, कोई हल्का सा टच करके देखो यहाँ पे हल्का। ठीक है, तो गर्म है ये, तो गर्म तो वही बताए थे कि रिएक्शन होने के बाद ये बीकर गर्म हो जाएगा क्योंकि इसमें से एनर्जी रिलीज हो रही है, हीट एनर्जी, तो वही गर्म हो जाता है। इसका मतलब ये रिएक्शन कैसा है? एक्सोथर्मिक। ठीक है, एनर्जी, तो इस रिएक्शन में एनर्जी रिलीज होती है और अंत में जो बचेगा वो जिंक क्लोराइड है। ठीक है, ये चीज़। तो इस तरह से किसी भी रिएक्शन में अगर हाइड्रोजन गैस बनता है उसका कंफर्मेशन टेस्ट यही। जला था तो वही आवाज़ के साथ जला था। ठीक है, यही एक्टिविटी सबको समझ में आया। ठीक है, नेक्स्ट टाइम कभी भी जब ग्लव्स अवेलेबल हो जाएगा पता है मैग्नीशियम रिबन। ठीक है, मैग्नीशियम एक मेटल होता है, जैसे सोडियम होता है, पोटेशियम होता है, वैसे ये मैग्नीशियम जो है ये मैग्नीशियम का रिबन है।
तो इसका होता क्या है कि जैसे कि मैग्नीशियम रिबन को जब हम जलाते हैं ना पूरा वाइट फ्लेम के साथ, जैसे फुलझड़ी जैसे जलता है तो पूरा निकलता है, उससे भी ज़्यादा पूरा वाइट, मतलब गौर से अगर देखेंगे तो पूरा आँख जो है वो एकदम पूरा चमकने लगता है। जैसे कभी देखे हुए ग्रिल वगैरह जहाँ पे बनता है वहाँ पे जिस तरह से फेंकता है तो उस तरह से निकलता है। तो होता ये है कि अभी चूँकि इसको रखा गया हुआ है ओपन एयर में, इसीलिए क्या हुआ है इसमें हल्का हल्का ब्लैक कलर का लेयर चढ़ जाता है। तो हमारे पास ऐसे सैंड पेपर है नहीं, चाकू देखते हैं वो नहीं, तो इस पर ब्लैक जो है वो लेयर चढ़ जाता है, ठीक है। तो जल्दी ये जलता नहीं है। अगर प्योर मैग्नीशियम वैसे इस पर भी जो होता है वो जंग लग जाता है, ये जल्दी नहीं करेगा, ठीक है। तो अभी इसको जैसे कि यहाँ ये टाइम जो भी लग रहा है इसी वजह से लग रहा है क्योंकि वही उस पर ब्लैक लेयर चढ़ गया होगा। देख सकते हो, ठीक है, पूरा कैसा गौर से देखने पर ये कैसा वाइट कलर दिखा जा रहा है। ये फुलझड़ी वगैरह जो है उससे भी ज़्यादा है, दिवाली अभी जो मना दी है, ठीक है। ये जो राख जो नीचे गिर रहा है ना, ये राख किस चीज़ का है? मैग्नीशियम ऑक्साइड का, मैग्नीशियम ऑक्साइड का ये राख है। ये जो राख यहाँ पे गिर रहा है, जो भी सब गिरेगा ये सब मैग्नीशियम ऑक्साइड का राख होगा, ठीक है। बहुत तेजी से जलता है ये, ठीक है। तो अगर आपने से कोई चीज करना चाहता है My name is Vidhisri. I live in class 6. My school name is Children's Paradise Public School. आज मैं मैग्नीशियम रिबन को बर्न करने वाली हूँ। ये एयर के कांटेक्ट, ये एक मैग्नीशियम रिबन है। ये एयर के कांटेक्ट पे आने पे इस पे एक ब्लैक कलर का लेयर चढ़ जाता है, जिसे हटाने के लिए हम सैंड पेपर या फिर किसी भी चीज़ का यूज़ करते हैं। अगर हम इसे जलाते हैं तो इसमें से वाइट कलर का फ्लेम निकलता है। उस फ्लेम का जो ऐश होता है, उसे जलने के बाद उस फ्लेम का जो ऐश होता है वो गिरने के बाद मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैंने जो बोला है वो मैं करके दिखाती हूँ। ऑक्साइड का लेयर हटा रहे हैं। जलाने जा रहे हैं। थोड़ा सा टाइम लग सकता है उस ब्लैक लेयर की वजह से। ये देखिए जल रहा है। ये इसका ऑक्साइड है, नहीं ये इसका एस है जो कि मैग्नीशियम ऑक्साइड के नाम से जाना जाता है। चलिए, तो अलग अलग बच्चों ने इसको जो है और इसको जलाने की कोशिश किया और मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाने की कोशिश किया। हो गया। और ये देखिए अलग अलग बच्चे जो है वो इस एक्सपेरिमेंट को कर कर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। और ये पहले से उसके जो है मैग्नीशियम रिबन को साफ करके रखी थी और इसको बर्न कर रही है। अगर वो आसानी से जल जाता, अगर वो अच्छी तरह से वो साफ किया गया होता तो। अभी वो नहीं है। तो आज मैं आप लोग को देख रहा हूँ यहाँ पर जो है जमा हो गए हैं। क्या क्या करने वाले हैं आप लोग? हम साइंस लैब में मैग्नीशियम रिबन को जलाने आए हैं। जो हम किताबों में पढ़ते थे, आज हम मैग्नीशियम रिबन को जला के आज हम लोग देखने वाले हैं और आपको हम एंड में सब बताएंगे। क्या बात है, ठीक है। नहीं, मैग्नीशियम रिबन, ठीक है। जिंक वो है, मैग्नीज ये जो देख रहे हैं रिबन की तरह है, ये मैग्नीशियम रिबन है,
मैग्नीशियम क्या होता है? एक मेटल, ठीक है। मैग्नीशियम एक तरह का मेटल है, ये मैग्नीशियम रिबन है। तो होता क्या है कि जैसे कि इसको मैग्नीशियम रिबन को अगर हम जैसे कि जलाएंगे, अगर फ्रेश मैग्नीशियम लेंगे तो जैसे ही इसमें आग में डालेंगे तुरंत जल जाता है। लेकिन चूंकि ये थोड़ा लंबे टाइम से ये ओपन एयर के कांटेक्ट में था, इसीलिए इस पे ब्लैक कलर का लेयर चढ़ जाता है, ठीक है। तो वो लेयर को पहले हटाना पड़ता है, उसके लिए सैंड पेपर चाहिए होता है। सैंड पेपर अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है, तो इसीलिए हम लोग किसी भी चीज़ से उसको ऐसे उस पहले लेयर को हटा देंगे, ठीक है। तो ये ब्लैक कलर का जो लेयर है उसको हटाने के लिए एक्सपेरिमेंट पहले हटाएंगे, और जब इसको जलाते हैं ना तो ये पूरे वाइट फ्लेम के साथ जलता है। उस फ्लेम पर जब देखेंगे तो एकदम आँख चमकने लगेगा, मतलब ठीक है, बहुत ज़्यादा। जैसे सनलाइट बहुत ज़्यादा तेज होता है तो जैसे आँख चमकने लगता है, ठीक है, आँख बंद करना पड़ता है, वैसा टाइप का इसमें फ्लेम के साथ जलता है, ठीक है। और वही जो राख जो अंत में जो ऐश जो राख जो बचता है, जैसे यहाँ पे राख दिख रहा है ना, वो राख होता है मैग्नीशियम ऑक्साइड का होता है। ऐश किस चीज़ का है? मैग्नीशियम ऑक्साइड का, ठीक है। ये क्या है? मैग्नीशियम, और जलेगा पूरे वाइट फ्लेम के साथ, ठीक है। तो ये बात मेरी ध्यान से सुनिएगा, ताकि आप ही में से कोई एक्सप्लेन करेगा इसको अच्छे से। टाइम लगेगा भी तो इसी वजह से, उस लेयर की वजह से, लेकिन जलेगा जरूर। वाइट कलर का चल रहा है ना ये, ठीक है, गिर गया उसका, का चल रहा है। जो रात जो बनेगा देखो पूरा, अभी हम लोग दिवाली से पहले दिवाली मना लिए थे, ठीक है, पूरा इतना ज़्यादा जो ये फुलझड़ी में से भी इस तरह से नहीं निकलता इतना, ठीक है, इतना पूरा वाइट। तो राख जो ये जो ऐश जो गिर रहा है ये मैग्नीशियम ऑक्साइड का है, ठीक है।